अभी सर्दी की सीजन आएगी, कईयों को खांसी सर्दी होगी, तो क्या करना, दाहिने नाक से श्वास लिया, 1.25 मिनट रोका, रम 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 अग्निदेव का जप किया। जैसे आग घी को पिघला देती है, ऐसे कफ को पिघलाकर खोखा करके बाहर निकाल देगी। कोई दवाई की जरूरत नहीं। 1-2 दिन में कितनी भी सर्दी हो, कितना भी कफ हो, कितनी भी खांसी हो, दाएं नाक से श्वास लिया, 1.25 मिनट रोका, बाएं से छोड़ दिया। एक आध दिन में ही फायदे हो जाएंगे, सर्दी गायब।